गाइस तो दोस्तों बहुत जल्दी ठंड आ चुकी है गाइस, देख सकते हो। ये अभी से मैंने स्वेटर पहन लिया गाइस। और देख सकते हो मौसम के काफ़ी अच्छा खूबसूरत दिखा दे रहा है ये का मौसम। और बारिश भी होता जा रहा है, एक एक बूंद का छांटे गिरता जा रहा है बारिश का गाइस। ये देखिए, ये कपास है गाइस। और देखिए बारिश का मौसम ये। और इस झोपड़ी को देखिए कितना क्या सजा रखा है यार। देखिए ये है घेसड़ा और गलकिया का है वेल है इसलिए। और देखिए तो गाइस, आज का ब्लॉग कैसा लगा? ठंड का पहली मुहूर्त मैंने स्वेटर पहन लिया गाइस। आज तक किसने भी नहीं पहना, इसलिए मैं सबसे पहले मैंने पहन लिया गाइस। तो गाइस इसके लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर बनता है इस ठंड के लिए गाइस। तो फिर अगले ब्लॉग में फिर से मिलेंगे दोस्त।